पहले ये साउंड इफेक्ट्स सुनिए। मैं इस वीडियो में ये डाउनलोड करना सिखाऊंगा। चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे। तो सबसे पहले आपको जो है गूगल ओपन करना है और यहाँ हमें सर्च करना है माई इंस्टेंस। देखिए ये ऊपर में आ चुका है। तो पहला वाला जो वेबसाइट है उस पर मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ हमें ढेर सारे वायरल साउंड इफेक्ट्स मिलेंगे, तो आपको जो भी चाहिए आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे कि हमें कोई भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है, तो जैसे मुझे ये डाउनलोड करना है, तो यहाँ हम नीचे क्लिक करेंगे और यहाँ देखिए यहाँ हमें आ गया है ऑप्शन डाउनलोड MP3। तो हम इस पे क्लिक करेंगे। देखिए ये हमारा डाउनलोड हो चुका है। अब आपके ये फाइल में आ चुका है। कुछ इस प्रकार से आप भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।